आंकड़े बढ़ रहे हैं तो सरकार ने ध्यान नहीं दिया, इसलिए आंकड़े बढ़ रहे हैं। सरकार अगर समय पे अगर 72 घंटे में अगर रिपोर्ट करा लेती, टेस्ट करा लेती, तो ये आंकड़े नहीं बढ़ते। और अभी भी कितना उस ब्लॉक में 25,000 बच्चे हैं, कहाँ कहाँ उस तमिलनाडु कंपनी के दवाइयां गई है, किस किस को सिरप मिला, कब सिरप लिया, जिनने खरीदा, क्या आप कोविड सरी का वहां पर ट्रेसिंग कराएंगी? सरकार ने क्यों नहीं निर्णय किया अभी तक? क्यों नहीं? क्या है, सरकार इंतजार कर रही है कि बच्चे और मरे, कोई परासिया कब्रस्तान में बने बच्चों का, जब जाके सरकार जागेगी। मैं कहता हूं सरकार को तत्काल ट्रेस कराना चाहिए और ये स्पष्ट करना चाहिए कि और किन जिलों के अंदर वो कब सिर्फ गया। आंकड़े छुपाने की बात कही आपने कि आंकड़े छुपाए जा रहे हैं। आंकड़े स्वाभाविक रूप से छुपाए जा रहे हैं। जिस प्रकार से रोज घटना घट रही है, जिस प्रकार से मृत्यु हो रही है और जिस प्रकार से बच्चे वेंटिलेटर पे है, तो मुझे लगता है कि ये तो डॉक्टर में से ज्यादा बेहतर बता सकते हैं, मैं समझता हूं कि, लेकिन मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा। लेकिन मैं यही कहूंगा कि मृत्यु दर ना बढ़े, यही मैं एक ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। हर परिवार, किसी की मां की कोख नहीं उजड़े। लेकिन सरकार, अगर ऐसा हो रहा है, अगर ऐसी घटना होने वाली है, कल होने वाली है, उसके लिए सरकार ने क्या करा? क्या सरकार ने अच्छे डॉक्टरों को बुलाया? क्या एम्स के डॉक्टर को बुलाया? किसी बड़े अस्पताल के नामी गिरामी डॉक्टर को बुलाया? सरकार बताए।